मिनी चिड़िया अभी अभी नींद से जागी थी। सुबह की प्यारी किरणों ने उसे जगाया था। वह अंगड़ाई लेते हुए उठी, पंख फड़फड़ाए और फिर आकाश की ओर चली। अभी वह कुछ ही दूर निकली थी कि एक अलग सी आवाज कानों में पड़ी। ध्यान से सुना तो पाया कि कहीं से धरर धरर की आवाज आ रही थी। मिनी ने आसपास देखा, आवाज कहीं दूर से आ रही थी। मिनी आवाज वाली दिशा की ओर उड़ चली। वहां जाकर देखा तो कुछ इंसान थे जो पेड़ काट रहे थे। ओह, यहां वन की कटाई हो रही है, मुझे सबको बताना होगा। मिनी चौकन्नी हुई, आकर कादू कवे को जगाया। कालू भैया, देखो वहां कोई पेड़ काट रहा है। कहाँ? किधर? कालू ने ऊँघते हुए पूछा। मिनी ने एक और इशारा करते हुए कहा, दूर वहां, उस इलाके में। अरे पगली, वहां कट रहा है तो तुम्हें क्या? तुम्हारा पेड़ तो ठीक है ना? कालू कहता हुआ फिर खारटी भरकर सोने लगा। मिनी उड़ी, उड़कर कठफोरवे के पास पहुंची। कठू भाई, वहां दूर उस इलाके के पेड़ काटे जा रहे हैं, कुछ करो। पर वो हमारा इलाका तो नहीं है। जिसका है वो करे। कट्ठू ने दो टुक जवाब दिया। मिनी फिर उड़ी, उड़कर चीलू चील के पास पहुंची। काका, आप कुछ करो, वहां पेड़ कट रहे हैं। अरे मुझे उससे क्या? वहां मेरा कोई सगा संबंधी थोड़े ही है। मेरा डेरा तो इस पेड़ पर है जो अभी सुरक्षित है। मेरी मानो, तुम भी चैन से बैठ जाओ। तुम्हारा पेड़ तो उससे बहुत दूर है, उस पर आँच आए तो कहना। चीलू की बात सुनकर मिनी ने फिर उड़ान भरी और दोस्त चुलबुल बुलबुल के पास के पहुंची। मिनी ने उस भी वन बचाने की गुहार लगाई। बुलबुल बोली, तुम हमारी औकात तो देखो, हम लोग भला उनका क्या बिगाड़ सकते हैं? और पेड़ तो कट रहे हैं, तुम तो यहां रहती हो, तो फिर इतनी परेशान क्यों हो रही हो? क्योंकि वन कट रहे हैं और हम ही हैं जो वन की रक्षा कर सकते हैं। मिनी कहाती हुई उड़ गई और मदद की तलाश में इधर उधर भटकने लगी। अब तक सूरज भी निकल आया था और मौसम गर्म भी हो गया था। उस इलाके के पक्षी चिंची करके आसमान में मंडरा रहे थे। क्योंकि वहां रहने वाले सारे पक्षी छोटी प्रजाति के थे, सो अपनी मदद करने में असमर्थ थे। मिनी चाहती थी कि उसके इलाके के सारे छोटे बड़े पक्षी मिलकर उन्हें बचाएं, मगर मिनी की बात तो कोई सुन ही नहीं रहा था। इसलिए मददगार की तलाश में मिनी आकाश में इधर उधर दौड़ रही थी। धूप के कारण वो पसीने से लथपथ हो चुकी थी। जहां सारे पक्षी अपनी अपनी डाल पर बैठे सुस्ता रहे थे, मिनी हैरान परेशान भटक रही थी। हार कर जब कोई न मिला तो मिनी उदास होकर अपनी डाल पर आ बैठी। मिली की बेवकूफी पर सब हंस रहे थे। वन वहां कट रहा है और तुम यहां इतनी परेशान क्यों हो रही हो? मिट्ठू तोते ने हंसते हुए पूछा। हमें मालूम है ना, वहां सभी छोटे पक्षी बसे हुए हैं जो अपनी रक्षा खुद नहीं कर सकते, और पेड़ कटने से वे बेघर हो रहे हैं। उनका घर टूट रहा है। घर उनका हो या हमारा, घर का टूटना ही दुख की बात है। फिर घर टूटने से बचाने के लिए हमारा और उनका क्या सोचना? आज पेड़ वहां काट रहे हैं, कल यहां कटेंगे। आज उनकी तबाही है, कल हमारी होगी। आज वे मदद को चीख रहे हैं, कल हम चीखेंगे। क्या हम यही चाहते हैं? क्या ऐसे में हमारा फर्ज नहीं बनता कि हम अपनी प्यारी प्रकृति की रक्षा करें? मिनी फिर बोली, यह प्रकृति किसी एक की तो है नहीं, ना ही हमारे बीच बंटी हुई है। यहाँ की और वहां की जमीन में फर्क ही क्या है? पेड़ चाहे यहां कटें चाहे वहां, प्रभावित तो पूरा पर्यावरण होता है। अगर ऐसे में हम इलाके बंटवारे की बात सोचे तो अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने की ही बात होगी। कम से कम प्रकृति की रक्षा के लिए तो जगहों के बंटवारे की बात न कहो। मिनी कहती गई। जो हंस रहे थे
अब वे शर्मिंदा थे। मिनी की बातों में सच्चाई थी। प्रकृति की रक्षा के बारे में सभी समझ चुके थे और उसी वक्त सभी ने तय किया कि वे मिलकर उन वन काटने वालों को डराएंगे और जीतोड़ मेहनत करके उन्हें भगाएंगे। उसी वक्त बिना वक्त गंवाए सारे पक्षी एक साथ मिलकर चंचल वन की ओर वन को बचाने उड़ चले।